Call you what we were doing in the last lecture. K1 isomorphic to K2. Isomorphism is given to you phi, right? Then you have seen this phi induces a ring isomorphism from K1x to K2x. This is phi dash. So basically phi dash of summation ai xi will simply go to summation phi ai xi. That's how the ring isomorphism works. Okay, now I think p1x or polynomial kya tha? What was that? f1x, f2x, okay. So f1x irreducible polynomial over k1. So that means f1x belongs to k1x and is an irreducible. Am I audible? Yes, sir. Okay. Just wait. प्लीज कंफर्म स्क्रीन देख पा रहे हो? यस सर। यस सर। फाइन। सो एफ वन एक्स इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल ओवर के वन
is given, then f2x is phi dash of f1x, and we have settled that this is also irreducible over k2. That's what we have proved. Okay, further it is given in the statement that alpha 1 root of f1 in e1 an extension of k1. Similarly, alpha 2 root of f2 in an extension e2 is an extension of k2. All right, what we have to prove that from k1 to k2 you have isomorphism phi. Consider the extension of k1 obtained by adjoining alpha 1 to k1, so k1 alpha 1. Consider an extension obtained by adjoining alpha 2 to k2, so it's k2 alpha 2. So k1 is contained in k1 alpha 1, k2 is contained in k2 alpha 2. So these vertical maps are inclusion maps. So what we have to prove that this phi can be extended to an isomorphism from k1 alpha 1 to k2 alpha 2, which maps alpha 1 to alpha 2. That means if this extension is psi, so psi is an isomorphism and alpha 1 maps to alpha 2. Oh, this is alpha 2. So with this, that psi must be an extension of phi and maps alpha 1 to alpha 2. With this, this is one and only one such map. Right? This is what we were trying to prove. ठीक है? Is that fine? Yes. Okay. So f2x is irreducible, we have settled. So, and you already know that the phi dash is a onto ring isomorphism from k1 x to k2 x. So phi dash induces a ring isomorphism let's call it phi double dash. This is from k1x mod ideal generated by f1x to k2x mod ideal generated by f2x. And this is given by, because it is induced by phi dash, so we can define this in terms of phi dash. So this is, you have any polynomial, let's call it maybe gx, or aisa karte hain, summation ai xi plus this coset. So this will be mapped to phi dash of summation ai xi and then its respective coset by ideal generated by f2x. So ye kya ho gaya? What is this map? This is simply summation phi ai xi plus f2x. Fine. Is that fine? Because k1x is isomorphic to k2x, f1x jata hai f2x pe. So that means ye jo ideal hai generated by f1x, ye jayega ideal generated by f2x pe. To ye
क्वोशिएंट रिंग इसके आइसोमॉर्फिक हो जाएगा। तो ये कर लोगे आप, या यू वांट मी टू प्रूव दिस आइसोमॉर्फिज्म? आई थिंक इट्स अ फेयरली इजी जॉब। ठीक है, एक काम करो, इसको ट्राई करना। इन केस एनी डाउट, फील फ्री टू आस्क मी इन द नेक्स्ट लेक्चर, विल डिस्कस इन केस ऑफ एनी डिफिकल्टी। सो व्हाट यू हैव टू प्रूव, रिंग आइसोमॉर्फिज्म तो है ही, दैट्स फाइन, इंड्यूस्ड बाय रिंग आइसोमॉर्फिज्म। तो फाई डबल डैश इज अ रिंग होमोमॉर्फिज्म। ओनली थिंग यू नीड टू वेरीफाई दैट इट इज वन वन ऑन टू। ऑन टू भी डायरेक्टली आ ही रहा है, वन वन को ही देखना है आपको बस। वेरीफाई, सो यू हैव टू वेरीफाई दिस, एंड प्लीज डू दिस। ऑल दीज एक्सरसाइज आर द आई मीन इंटीग्रल पार्ट ऑफ दिस कोर्स। तो आई मीन प्लीज डोंट लीव, राइट? जो भी एक्सरसाइज आपको उसका रोज दिया जा रहा है, प्लीज डू दैट। सो व्हाट इज हैपनिंग, के वन एक्स मॉड आइडियल जनरेटेड बाय एफ वन एक्स, दिस इज आइसोमॉर्फिक टू के टू एक्स मॉड आइडियल जनरेटेड बाय एफ टू एक्स। ये आइसोमॉर्फिज्म है, क्या बोला हमने इसको, फाई डबल डैश। सो दिस इज फाई डबल डैश, व्हाट यू ऑलरेडी नो, बिकॉज अल्फा वन इज अ रूट ऑफ इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल एफ वन एक्स। इज दैट फाइन? यस तो व्हाट यू ऑलरेडी नो फ्रॉम द सेम थ्योरम विच आई वॉज टॉकिंग अबाउट, कि यहाँ पे क्या था, लुक एट दिस, अल्फा इज अ रूट ऑफ इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल पी एक्स, देन के अल्फा इज आइसोमॉर्फिक टू दिस के एक्स मॉड आइडियल जनरेटेड बाई पी एक्स, राइट? और इसका डिग्री होगा एन। सो सेम थिंग आई एम गोइंग टू अप्लाई हियर एज वेल, दिस इज आइसोमॉर्फिक टू के वन अल्फा वन विच इज ए फील्ड। इज दैट फाइन? बिकॉज दिस इज सेम एज के वन अल्फा वन, एंड दिस इज आइसोमॉर्फिक टू के टू अल्फा टू। दिस इज सेम एज, इट इज ऑल्सो ए फील्ड। सो बिकॉज अल्फा वन इज एल्जेब्रिक ओवर के वन, अल्फा टू एल्जेब्रिक ओवर के टू। इज दैट फाइन? तो ये आइसोमॉर्फिज्म है, इसको कुछ नाम दे देते हैं अगर हमने नहीं दिया है तो। ये आइसोमॉर्फिज्म आ वहीं से रहा है, राइट? यहीं से आ रहा है, यही वाला है। तो इसको नाम दे देते हैं कुछ, दिस इज फाई डैश, लेट्स कॉल इट मे बी साई वन, लेट्स कॉल दिस आइसोमॉर्फिज्म एज साई टू। ठीक है, सो दैट मींस अब मेरे पास इसका कंपोजिशन आ गया, साई टू फाई डबल डैश ऑफ साई वन। सो इट्स ए मैप फ्रॉम के वन अल्फा वन टू के टू अल्फा टू, और ये कंपोजिशन आइसोमॉर्फिज्म का है। तो ये आई मीन तीनों आइसोमॉर्फिज्म है, वन वन ऑन टू मैप है, तो कंपोजिशन भी वन वन ऑन टू मैप ही है। सो दस साई टू फाई डबल डैश साई वन फ्रॉम के वन अल्फा वन टू के टू अल्फा टू इज वन वन ऑन टू फील्ड होम, सिंपली आइसोमॉर्फिज्म। ठीक है, तो ये जो आइसोमॉर्फिज्म है, व्हाट आई वांट टू शो, दिस इज द रिक्वायर्ड आइसोमॉर्फिज्म। दिस इज द रिक्वायर्ड मीन दिस इज वन एंड ओनली वन विच एक्सटेंड्स फाई
and maps alpha 1 to alpha 2. That's what I want to show. तो ये थोड़ा मैप आपको जानना पड़ेगा. ये जो मैप था ये साई वन है क्या? सेम थिंग जो यहाँ पे था ये वही वही है, राइट? तो फॉर एनी एलिमेंट ए इन के वन एवेल्युएट द इमेज साई टू फाई डबल डैश साई वन ए. तो साई वन फर्स्ट ऑपरेट साई वन साई टू फाई डबल डैश. कैन यू टेल मी व्हाट इज साई वन ऑफ ए? यस, कैन यू टेल मी व्हाट इज साई वन ऑफ ए? यही मैप है, वही मैप थी, राइट? एनी एलिमेंट इन एफ अल्फा विल गो टू, यहां पे ये मैप क्या है? यस, तो लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया, इट इज द सेम मैप. अभी आप पूछ भी रहे थे, कोई पूछ रहा था ये कौन सा मैप है, यही मैप है. एफ एक्स प्लस कर्नल फाई विल गो टू एफ अल्फा, और वन वन ऑन टू है तो एफ अल्फा विल गो टू एफ एक्स प्लस कर्नल फाई. तो अगर ए यहाँ पे अगर एलिमेंट क्यू में है तो ए किस पे जाएगा यहाँ पे क्वेश्चन में? यस, कैन एनी वन टेल? आर यू गेटिंग दिस और नॉट? सी फील फ्री टू आस्क मी इफ यू आर नॉट गेटिंग. एंड आई टोल्ड यू कि इस रिजल्ट को बार बार यूज करेंगे, ये जो रिजल्ट है इसको बार बार यूज करेंगे हम लोग. सो नॉट ओनली द स्टेटमेंट, इट्स प्रूफ शुड ऑल्सो बी इन योर माइंड कि आइसोमॉर्फिज्म है क्या, इसको बार बार यूज करेंगे हम लोग. ठीक है, एक बार फिर से बता देता हूँ. अच्छा, वॉट इज दिस? kx से k अल्फा पे मैप डिफाइन किया था. दिस इज phi एंड phi ऑफ a गोज टू a फॉर ऑल a इन k. phi ऑफ x इज अल्फा. सो बेसिकली phi ऑफ एनी पॉलिनोमियल fx विल सिंपली गो टू f अल्फा. दिस वाज द मैप, राइट? ऑन टू मैप है ये वाला ब्रैकेट है. देन बिकॉज इट्स अ ऑन टू रिंग होम, सो फर्स्ट फंडामेंटल थ्योरम से फाई इंड्यूस मैप फ्रॉम के एक्स टू के एक्स मॉड कर्नल फाई टू के अल्फा. और इस मैप को अगर कुछ बोल रहे हो आप, लेट्स कॉल इट मे बी साई, तो ये मैप कैसा है? साई ऑफ एनी पॉलिनोमियल एफ एक्स प्लस कर्नल फाई विल गो टू फाई ऑफ एफ एक्स. फाई ऑफ एफ एक्स इज एफ अल्फा. तो मैप ध्यान में रखो, एफ अल्फा जाता है एफ एक्स प्लस कर्नल फाई पे, एफ एक्स प्लस कर्नल फाई जाता है एफ अल्फा पे. दैट्स हाउ द मैप इज. ठीक है, इसको जरा आप लगाओ यहां पे. कैन यू नाउ टेल मी व्हाट इज साई वन ऑफ ए? ए इज सिटिंग इन के वन, सो व्हाट इज साई वन ऑफ ए? ए प्लस कर्नल जनरेटेड बाय एफ वन एक्स. हाँ, तो वो कर्न आई मीन ए प्लस आई मीन कर्नल तो होगा उस मैप का. तो यहाँ पे जो कर्नल है वो बेसिकली आइडियल जनरेटेड बाय एफ वन एक्स है. सो दिस इज ए प्लस आइडियल जनरेटेड बाय एफ वन एक्स.
This is psi 1 of A. Now apply phi double dash. So psi 2. Now phi double dash of this element A plus F1x. तो भी ये phi double dash तो आपको पता है phi double dash है कुछ ऐसा summation ai xi plus this ये cosine जाता है summation phi ai xi पे. Is that fine? तो can you now tell me what is the phi double dash of a plus this? Yes, इसकी इमेज बता सकते हो? Phi of so A plus phi of A ideal plus, that's generated fine. By that's M2. Fine. So this is perfectly all right. This is phi of A plus ideal generated by F2x. Now apply psi 2. और psi 2 वही है. ये जो मैप था. Fx plus kernel phi F alpha पे F alpha जाता है Fx plus kernel phi पे. Right? तो ये सेम मैप है. यहाँ से यहाँ पे. तो यहाँ पे है आपका phi of a. phi of a कहाँ पर है? K2 के अंदर है. तो phi of a plus ideal generated by F2x ये किस पे जाएगा? phi of a. phi of a पे. That's fine. Perfectly all right. This is phi of a. So this is happening for all elements a in K1. That means over the elements of K1. This composition agrees with phi. So that means, thus, psi 2 phi double dash psi 1 A is phi of A for all A in K2. Sorry, K1. That is, the restriction of this map on K1 is precisely phi, or that means this map is an extension of phi. So ye jo map hai phi ko extend karti hai, right? So that is the one thing. Now what else we want to show? If this map should take alpha 1 to alpha 2 also. Psi 2 phi double dash psi 1 alpha 1. Can you tell me what is psi 1 of alpha 1? Yes. Again, look at this. F alpha jata hai is pe. To alpha yahan par hai. To alpha kis pe jayega? अल्फा प्लस आइडल जनरेटेड बाय एफ नहीं, अल्फा तो है ही नहीं ना यहाँ पे. अल्फा तो यहाँ पे है नहीं. एक्स प्लस आइडियल जनरेटेड बाय कर्नल फाइ. एक्स प्लस कर्नल फाइ, राइट? तो अल्फा इस पे जाएगा. तो नाउ अल्फा वन किस पे जाएगा? एक्स प्लस आइडियल जनरेटेड बाय एफ वन एक्स. Now operate phi double dash. Phi double dash is pe operate karoge. So that means this simply phi of x. Phi of x is x. X plus ideal generated by F2x. Now again, psi 2 operate karo is pe. जैसे अल्फा वन गया था एक्स प्लस आइडियल जनरेटेड बाय एफ वन एक्स. एक्स प्लस एक्स प्लस आइडियल जनरेटेड बाय एफ टू एक्स किस पे जाएगा? अल्फा टू, राइट? सो ये जो मैप है अल्फा वन को अल्फा टू पे भेजता है. व्हाट इज लेफ्ट? ओनली थिंग यूनिकनेस. ओनली थिंग यूनिकनेस. तो K1 से K2
this is phi k1 sitting inside k1 alpha 1. Actually, this is same as its quotient field. So k1 alpha 1, k2 sitting inside k2 alpha 2. This is same as its quotient field. Now, this one map is psi 2 phi double dash psi 1. ठीक है, एक मैप तो ये है. सपोज देर इज अनदर मैप, इसको कुछ बोल देते हैं हम लोग, व्हाट यू वांट टू कॉल, मे बी वी कैन कॉल इट नीटा. तो सपोज इट इज द यूनिकनेस आई एम टॉकिंग अबाउट, यूनिकनेस ऑफ साई टू फाई डबल डैश साई वन. तो यूनिकनेस सब्जेक्ट टू व्हाट व्हाट कंडीशंस, यूनिकनेस सब्जेक्ट टू कंडीशन दैट दिस मैप शुड एक्सटेंड फाई एंड मैप्स अल्फा वन टू अल्फा टू. यूनिकनेस इज सब्जेक्ट टू दीज टू कंडीशंस. सो सपोज देर इज अनदर आइसोमॉर्फिज्म, से नीटा फ्रॉम के वन अल्फा वन टू के टू अल्फा टू, सच दैट नंबर वन नीटा इज द एक्सटेंशन ऑफ फाई, सो दैट मीन्स इट्स extending extends phi, that means its restriction on k1 is phi. Number two, it maps alpha 1 to ये नीटा है, इट मैप्स अल्फा 1 टू अल्फा 2, राइट. सो विद दीज टू कंडीशन आई वॉन्ट टू शो दैट दिस नीटा इज नथिंग बट साई टू फाइव डबल डैश साई वन. सो द पॉइंट इज यू स्टार्ट विद एनी एलिमेंट इन के वन अल्फा वन, एनी एलिमेंट इन के वन अल्फा वन, यू नो यहाँ पे तो पॉलिनोमियल्स हैं इन अल्फा वन ओवर के वन. सो सपोज यू हैव समेशन आई मे बी ए आई अल्फा वन आई इट्स नीटा इमेज. This map preserves addition, preserves multiplication. So this I can write it as summation i, whatever it is, polynomial neta of ai, and because it preserves multiplication, so it's neta of alpha 1, its whole power i. Is that fine? ठीक है. Now, what you know over the so a1 ai is कहाँ से आ रहे हैं, k1 से. so over the elements of ai neta agrees with phi, and similarly psi 2 phi double dash psi 1 also. so this is summation phi ai, and this is alpha 2, neta of alpha 1 is alpha 2, alpha 2 power i. this is same as psi 2 phi double dash psi 1 ai, and psi 2 phi double dash psi 1 alpha 2 and its power i. राइट, इज दैट फाइन? क्योंकि ये मैप भी अल्फा वन को अल्फा टू पे ही भेज रहा है, ये अल्फा वन है अंदर, दिस इज अल्फा वन नाउ.
ठीक है, इज दैट फाइन? अब बिकॉज दिस कंपोजिशन इज ऑल्सो रिंग आइसोमॉर्फिज्म, तो ये जो आई मीन इट प्रिजर्व्स एडिशन, इट प्रिजर्व्स स्केलर मल्टीप्लीकेशन, तो समेशन को मैं वापस अंदर भेज देता हूँ. साई टू फाई डबल डैश साई वन समेशन ए आई अल्फा वन आई. सो दैट मीन्स एंड दिस आई कैन डू विद एनी एलिमेंट. सो दस दीज टू मैप्स आर सेम. So that means subject to these two conditions, there is one and only one such map. So this completes the proof. If you have any doubt in the proof, you can ask me. Yes? In case no doubt, let me define you something new. So given a polynomial fx over a field k, let's say e be an extension of k, means extension field of K, which contains all the roots of fx. Sare roots fx ke e ke andar hain, that means what? That is fx you can split completely over e. That means fx can be factored completely in ex. That is, fx is some constant time x minus alpha 1, x minus alpha 2, and so on, maybe x minus alpha n. And this factorization in EX. In EX. That means E is an extension of K where FX can split completely into linear factors. Right? So, with this property, E is called a splitting field of fx over k. If e has this property that fx splits completely in e, then e is called a splitting field. Of fx over k. Further, if fx splits completely over e, completely in E. So assumption why fx is a polynomial over k, E is an extension field of k where fx splits completely in E. So if fx splits completely in E, but not in any proper subfield of E containing k,
देन ई इज कॉल्ड ए मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एफ एक्स ओवर के. ठीक है, गॉट द डेफिनेशन. सो दैट मीन्स यू हैव अ फील्ड के एक्सटेंशन फील्ड ई, एफ एक्स इज अ पॉलिनोमियल ओवर के, स्प्लिट्स कंप्लीटली इन ई बट नॉट इन एनी सब फील्ड इन बिटवीन, राइट? देन ई इज कॉल्ड ए मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एफ एक्स ओवर के. Is that fine? So if you look at the definition, from definition it is quite clear that the minimal splitting field depends on the polynomial. Is that fine? Not only on the polynomial, this minimal splitting field depend on the base field as well, over which field you are considering the मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड. ठीक है, सो वन थिंग आई मीन, डू यू हैव एनी आइडिया? लेट्स बिकॉज यू नो आई मीन, सपोज अल्फा वन, अल्फा टू, अल्फा एन, दीज आर द रूट्स, ऑल द रूट्स, राइट? सो कंप्लीट सेट ऑफ रूट्स ऑफ दिस एफ एक्स इन सम एक्सटेंशन, एंड सच एन एक्सटेंशन एग्जिस्ट, यू ऑलरेडी नो. I mean, at least so far you know that there exists an extension where fx has at least one root, and in the next result we will see that there exists an extension where fx will have all the roots. So minimal is, I mean, not only splitting field, minimal splitting field exists, that's what we will see, and exists uniquely, that's what also we will see. So suppose alpha 1, alpha 2, alpha n are the roots, can you give me a minimal splitting field of fx over k? Yes. अभी तक जितना आपने इस कोर्स में पढ़ा है, by using that knowledge, can you give me a minimal splitting field of fx over k? If you recall what you mean by this, पहले इसी को देखते हैं. सपोज अल्फा वन, what do you mean by this? Can you recall? सर, क्वेश्चन फील्ड. That is fine. It's perfectly all right. Quotient field of k alpha one. What else? एनीथिंग एल्स यू कैन रिकोगनाइज? इसके तो हमने दो तीन आपको करेक्टराइजेशन दिए हैं, दो तीन डेस्क्रिप्शन दिए हैं इस फील्ड के. तो एनी अदर, वट इज दिस? सर, फील्ड जनरेटेड बाय के दैट्स एंड राइट, अल्फा वन. दैट्स राइट, दैट्स राइट, दैट्स राइट. सो इट इज द फील्ड जनरेटेड बाय अल्फा वन ओवर के. फील्ड जनरेटेड बाय अल्फा वन ओवर के, दैट मीन्स इट इज द स्मॉलेस्ट फील्ड कंटेनिंग, आई मीन लेट्स से अल्फा वन, आई मीन सपोज ये किसी एक्सटेंशन में है और इसके अंदर अल्फा वन भी है और के तो है ही. सो देन इट इज द स्मॉलेस्ट सब फील्ड ऑफ ई कंटेनिंग अल्फा वन एंड के. फील्ड जनरेटेड बाय अल्फा वन ओवर के मीन्स इट इज द स्मॉलेस्ट सब फील्ड ऑफ ई कंटेनिंग अल्फा वन एंड के, राइट? तो ये स्मॉलेस्ट है, इट इज द स्मॉलेस्ट एक्सटेंशन ऑफ के कंटेनिंग अल्फा वन. अब इसको जरा आइडिया को थोड़ा एक्सटेंड करते हैं, अल्फा वन, अल्फा टू, अल्फा एन कर देते हैं. It is the smallest extension of K containing alpha 1, alpha 2, alpha n.
Is that fine? ठीक है, सो ये आपका मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड है। बिकॉज इट इज द स्मॉलेस्ट, आई मीन इफ यू चेक द डेफिनेशन, इफ एफ एक्स कंप्लीटली स्प्लिट्स इन ई बट नॉट इन एनी प्रॉपर सब फील्ड ऑफ ई कंटेनिंग के, सो दैट मीन्स ई के अंदर सारे रूट हैं एफ एक्स के, एंड ई इज द स्मॉलेस्ट एक्सटेंशन ऑफ के विद दिस प्रॉपर्टी के सारे रूट हैं, तो ये स्मॉलेस्ट यही तो है फिर, के अल्फा वन अल्फा टू अल्फा एन। ठीक है, सो इन द नेक्स्ट रिजल्ट वी विल सी दैट दिस एग्जिस्ट यूनिकली। यूनिकली मीन्स कि अगर कोई और भी मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड है तो वो इसके आइसोमॉर्फिक है, दैट्स व्हाट वी विल सी। सो लेट मी टेल यू व्हाट इज द नेक्स्ट रिजल्ट विल प्रूव टुमारो। एटलीस्ट आई कैन गिव यू द स्टेटमेंट बिकॉज कंप्लीट प्रूफ आई विल नॉट बी एबल टू फिनिश। सो लेट्स के बी ए फील्ड, सो फॉर एनी नॉन जीरो पॉलिनोमियल एफ एक्स ओवर के देर एग्जिस्ट ए स्प्लिटिंग फील्ड। ए स्प्लिटिंग फील्ड इफ डिग्री ऑफ एफ एक्स इज एन, देन एनी मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड। सो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड वी विल एब्रिवेटेड एज एम एस एफ, स्टैंड्स फॉर मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड। सो फ्यूचर में इसको ऐसे ही लिखेंगे। सो एनी मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ई ऑफ एफ एक्स ओवर के सेटिस्फाइज सो एक अपर बाउंड आ गया इस डिग्री पे। एनी मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड विल बी ऑफ डिग्री एट मोस्ट एन फैक्टोरियल, तो मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड की डिग्री एन फैक्टोरियल से ऊपर नहीं जाएगी। ठीक है, सो ओके लेट्स सी, लेट्स डू द प्रूफ, एटलीस्ट आई कैन फिनिश इन नेक्स्ट 5 मिनट्स। सो व्हाट यू डू, अप्लाई इंडक्शन ऑन एन, एन इज द डिग्री ऑफ एफ एक्स। सो इफ विच इज द डिग्री ऑफ एफ एक्स, एन इज 1, दैट इज डिग्री ऑफ एफ एक्स इज 1, तो यू हैव अ डिग्री 1 पॉलिनोमियल ओवर के, व्हाट विल बी द स्प्लिटिंग फील्ड, के इटसेल्फ के इटसेल्फ, और इट इज द मिनिमल, राइट?
एनी एक्सटेंशन ऑफ के विल बी ए स्प्लिटिंग फील्ड, बट मिनिमल की बात करेंगे तो के, राइट? सो देन ई विल बी इक्वल टू के, एंड सो द डिग्री इज 1. Assume that the result is true for all polynomials of degree at most n minus 1 over any field. So up to n minus 1, this is fine. Now assume the degree is n. All right. So fine. Then you know by Kronecker's theorem, there exists an extension K1 of K in which fx has a root. Is that fine? Kronecker's theorem में यही प्रूव किया था, given any polynomial, there exists an extension containing a root. So, let's say this root is alpha. Say alpha. So, alpha root है fx का k1 में. Okay. तो by Euclidean algorithm, there exists, so we are writing fx in terms of x minus alpha 1, x minus alpha. So there exists gx, rx, कहाँ पे? In k1x. K1 के ऊपर Euclidean algorithm लगा रहे हैं, such that fx you are writing as gx into x minus alpha प्लस आर एक्स, वेयर इस पे कुछ राइडर था ना डिग्री डिग्री ऑफ आर एक्स पे, व्हाट इज दैट? लेस देन डिग्री ऑफ एफ एक्स ना, एफ एक्स को तो लिख रहे हैं इसके टर्म्स में, एक्स माइनस अल्फा के टर्म्स में, तो डिग्री ऑफ आर एक्स विल बी स्ट्रिक्टली लेस देन डिग्री ऑफ एक्स माइनस अल्फा, ठीक है? सो स्ट्रिक्टली लेस देन 1. अब पॉलिनोमियल है आपके पास, डिग्री है 1 से कम, कांस्टेंट पॉलिनोमियल ही हो गया, इज दैट फाइन? यस सर. तो दैट इज आर एक्स इज बिलोंग्स टू K1, ए कांस्टेंट पॉलिनोमियल. फाइन, तो अब ये कांस्टेंट है क्या, इसको डिटरमिन करते हैं. सो इस पूरी इक्वेशन को एवेल्युएट करते हैं एक्स इक्वल्स अल्फा पे. जीरो विच इज एफ अल्फा, एफ अल्फा इज सेम एज जी अल्फा इंटू अल्फा माइनस अल्फा प्लस आर अल्फा. तो ये तो खैर ये तो वैसे ही कांस्टेंट है, तो एक्स का टर्म यहाँ पे अपीयर होगा नहीं. तो वेदर यू राइट आर अल्फा और नॉट, सो दैट मींस ये जो कांस्टेंट है इट्स जीरो.
So 0 है, दैट मीन्स fx, दैट इज सॉरी इट्स fx, इट इज जी एक्स इंटू एक्स माइनस अल्फा, और ये फैक्टराइजेशन है कहां पे, इन के वन एक्स। इज दैट फाइन? ठीक है, आर यू गेटिंग? यस सर, तो नाउ डिग्री ऑफ जी एक्स कितना हो जाएगा? एफ एक्स का डिग्री आपको पता है एन, तो जी एक्स का डिग्री हो गया एन माइनस वन। एन माइनस वन। बाय इंडक्शन हाइपोथेसिस यू नो कि जी एक्स का मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड के वन के ऊपर एग्जिस्ट करेगा, राइट? दिस इज बाय इंडक्शन हाइपोथेसिस। सो बाय इंडक्शन हाइपोथेसिस देयर एग्जिस्ट एन एक्सटेंशन ई ऑफ के वन सच दैट दिस डिग्री ई ओवर के वन इज लेस देन इक्वल एन माइनस वन फैक्टोरियल, एंड ये ई इज बेसिकली द मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ, इज ए मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ जी एक्स ओवर के, वेयर ई इज मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ जी एक्स ओवर के वन। ठीक है, तो व्हाट इज हैपनिंग, के सिटिंग इनसाइड के वन, के वन सिटिंग इनसाइड ई, सो डिग्री ऑफ ई ओवर के, दिस इज डिग्री ऑफ ई ओवर के वन डिग्री ऑफ के वन ओवर के। आई एम एबल टू राइट दिस बिकॉज आई नो ये फाइनाइट एक्सटेंशन है, डिग्री पे मेरे को बाउंड है एन माइनस वन फैक्टोरियल, सो दिस इज फाइनाइट एक्सटेंशन। कैन यू टेल मी इज दिस ए फाइनाइट एक्सटेंशन के वन ओवर के? जब क्रॉनेकर्स थ्योरम किया था हमने तो वहां पे एक रिमार्क आपको दिया था कि एक्सटेंशन का डिग्री कितना हो सकता है एटमोस्ट, यस डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल। डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, राइट? तो एफ एक्स का डिग्री है एन, तो इस के वन का डिग्री कितना होगा एटमोस्ट एन, तो दिस विल बी लेस देन इक्वल एन माइनस वन फैक्टोरियल मल्टीप्लाई एन विच इज एन फैक्टोरियल। तो नाउ एक एक्सटेंशन मेरे पास है बिकॉज आई मीन द पॉइंट इज ऑल द रूट्स ऑफ एफ एक्स आर प्रिसाइजली ऑल द रूट्स ऑफ जी एक्स प्लस अल्फा, ऑल द रूट्स ऑफ जी एक्स यूनियन अल्फा, दीज आर ऑल द रूट्स ऑफ एफ एक्स, राइट? तो दैट मीन्स के ई के अंदर एफ एक्स के सारे रूट हैं, इज दैट फाइन? भाई ई के अंदर अल्फा भी है क्योंकि के वन है, के वन के पास अल्फा है, तो ई के अंदर अल्फा है और जी एक्स के सारे रूट तो हैं बिकॉज इट इज अ मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ जी एक्स ओवर के वन, तो ई के पास सारे रूट हैं, सो क्लियरली ई इज ए स्प्लिटिंग फील्ड।
In fact, it will be a minimal splitting field. ठीक है, ये मैं क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहा हूं, इसको वर्कआउट करना एंड देन कल मुझे आर्ग्यूमेंट देना, आई विल आस्क इन द बिगनिंग. देखो इन्फॉर्मेशन आपके पास क्या है, ई मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड है जी एक्स का के वन के ऊपर, ठीक है, और के वन के पास अल्फा है. तो विद दीज टू इन्फॉर्मेशन यू हैव टू डिड्यूस दैट के ई इज ए मिनिमल स्प्लिटिंग फील्ड ऑफ एफ एक्स ओवर के. ठीक, आई विल आस्क इन द बिगनिंग ऑफ टुमारोज लेक्चर, प्लीज वर्क आउट दिस और अदरवाइज यू कैन आस्क मी. सो इफ यू हैव एनीथिंग फ्रॉम टुडेज लेक्चर यू कैन आस्क मी, अदरवाइज आई लीव. यस कुछ डाउट है? ओके, इन केस नो डाउट आई एम लीविंग नाउ, विल मीट टुमारो एट सेम टाइम.